अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो? ठीक ठाक हो? फिट फाट हो? ते बाकी यार आ गए थे मैं वर्कशॉप ते आया ते गड्डी लैके आया ते कोई थोड़ा जिहा कम होने वाला ते मैं असल जेहन च नहीं बने मेरे चेता उत्थों मैं निकलना उत्थों मैं वीडियो बना के आना सी ना ते गड्डी जनाब है खोली जनाब ठीक हो गया। उस तो बाद इहदा प्लग ते इहदी ट्यूनिंग ये सारा कुछ हो गया। उस तो बाद ये सामने पड़ा है ना पंप, ये देखो टैंकी वाला पंप नहीं होंदा जेड़ा पेट्रोल वाला सी ना पिछे सीट दे थल्ले वो लग्गे हुआ सी। ते बाकी गड्डी तो मैं चेक करा देना जनाब, ठीक है। नवी गड्डी आई है 0 मीटर ते ओके हो गया जनाब, चेक कर गई ठीक है गड्डी। क्या बात है, कमाल गड्डियां भाई जी, 0 मीटर गड्डी। ते अल्लाह पाक उन्होंने खुश रखे और आबाद रहें, ओके हो गया। ते बाकी गड्डी चेक करो जी, हाय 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 इंशाल्लाह सानू भी देसी अल्लाह देसी मेहनत तो कर रहे हैं। तो जनाब थोड़ा जनाब सारा कुछ काम हो गया तो भाई और सामने काम कर रहे हैं। तो बाकी थोड़ा जहा काम होना वीडियो ना कि समझे मैंने समझ तो बाहर है, चेक करो ठीक है। तो बाकी अल्लाह खैर करे। तो टाइम तो हो गया जनाब 2 बज गए तो खान भाई और पूछा इस वक्त आके 1.5 घंटे लग जाए सी इधर काम हो सी। तो मैं कहा चलो ओके हो गए जनाब ठीक है। और बाकी बस चलते हैं जनाब, काम शम करा के तो फिर जाना और टाइम होया खला। तो भाई पर नाल ही चिप्स वाला वो बड़े मज़े की चिप्स है ना, तो चिप्स लेने तो खाने जनाब है कमाल चिप्स है, ठीक हो गया। तो बाकी अल्लाह खैर करे। तो बाकी अंदर जाने तो के बजिशा में ओके हो गया जी। अस्सलाम वालेकुम खान भाई, कैसे हो? ठीक हो? सेहत तबीयत अच्छा। ये मुझे बताया कितने टाइम लगेगा इस काम में? कम से कम गाड़ी दरमियान में आ गई और आपका इंशाल्लाह 1 घंटा। अच्छा इंशाल्लाह, ठीक ठीक ठीक। चलो ये काम शाम करके तो मुकम्मल हो गए तो फिर जाना जनाब घर। तो बाकी अल्लाह खैर करे। हम साफ सूफ कर रहे हो जनाब, ठीक हो गया। तो गंद बड़ा निकले हो चुका। बाकी हम साफ कर रहे हैं जनाब। उस बाद जो फिल्टर है ना खान भाई इसको क्या कहते हैं? मैनिफोल्ड। अच्छा अच्छा अच्छा। बाकी उन्हें साफ सूफ करके ना मतलब फिट करके जनाब, बाकी अल्लाह खैर करे ओके हो गया जी। तो मैं आखो उत्थे चेता ही नहीं बनया, मेरे जहन च नहीं बनया मैं उत्थे शुरू होकर ब्लॉग बना लवां। तो मैं आखा चल ब्लॉग बना लिए इस वास्ते। तो बाकी उत्थे बना लिया ना चिप्स वाला, बड़े मज़े की चिप्स बनाते हैं। तो अभी तो वो बंद है ना। तो बाकी ओके हो गया जनाब। गड्डी के मैं सुबह गड्डी धोती सी जनाब, चेक करो जी टायर चमक नहीं रहा है, चमकाया भाई गड्डी बेहतरीन करके टॉप क्लास गड्डी में ज़रा साफ़ किया। उस तो बाद बाकी अल्लाह खैर करे। तो उस बाद हाँ सच्ची वो मशीन के सामने मशीन पड़ी है ना जनाब, इत्थे लगना इस जाते ये इत्थे इस जात लग सी एर जाते ठीक है। जो सलेंसर है ना वो गंद मरूद विच क्योंकि तेज़ाब और पानी इन्होंने दो मिक्स करके ना वो पैंदे पा के तो वक्त इत्थे पैप लैसी जनाब और सामने टैप पड़ा है ना वो फिर ला के वो जो सलेंसर जोड़ा है ना वो गंद मलूद है हर शे जो कचरा वो बाहर निकल सी। तो बाकी ओके हो गया जी ठीक है। मैं सारी मैं तुम शेयर कर देना, मैं तुम दस रहा ठीक है। उस बाद फिल्टर भी है ना ठीक है। तो खोल के और 1 to वाल करा के उस बाद जो पिक करनी है पिक जी है ना चंगी उठे ने एक बारी गड्डी पटाई थोड़ी हो ना तो उठे हैं गड्डी जरा हिक तो हो ना भाई काम करना तसल्ली नाल काम करना है। रुको कोल खलो कि वेखो की हो रहा तो की नहीं हो रहा। बाकी साहब गल हुई तो कहते नहीं तू ब्लॉग नहीं बनाया, नहीं तू वीडियो तो बना चमक हो मेरा चेता ही नहीं लगा, मैं तू शुरू उत्ती बना के लिया वहाँ कहना हुण शुरू कर दे। गल्ला जी मैं तो हुणे शुरू कर दी, मैं आकर चल वीडियो बना लवीए। तो बाकी सब यार अल्लाह पाक को यार खुश रखें और आबाद रहें। तो बाकी अल्लाह खैर करे। वकास है जी जी हाँ भाई ये मुझे बताएं ये सिस्टम क्या है, इसको आप स्टूडियो को बता देना ज़रा क्या क्या है। ये प्लग्स हैं वो तो ऑलरेडी हमने क्लीन कर दिए ठीक है जी जी। थोड़ा सा गिर जाओगे नीचे। अच्छा अब जो है ना इसकी हम फिर रेजिस्टेंस चेक करते हैं जी जी मल्टीमीटर से इधर आ जाओगे जी।
ये 20 के सेट किया जाता है, फिर इसमें देखा जाता है जरा प्लग में पावर पूरी है या नहीं। अच्छा ठीक है ना, ठीक है। तो ये आ रहा है इसमें 4.14, मतलब ये बेहतरीन है। अच्छा ठीक है। अगर ये 2 तक आ जाए, 2.5 तक आ जाए, जी जी, तो इसका मतलब कि प्लग कमज़ोर है, इसके अच्छा। अंदर जो रेजिस्टेंस होती है। ठीक है। बाकी ये फिजिकल इंस्पेक्शन है, हाँ। ये जो है ना टिप को देखा जाता है, बाकी कोई डैमेज वगैरह तो नहीं है। ठीक है ना। अच्छा, उस बाद ये साथ वाला ये पड़ा है ना, इसमें क्या है ना, इसमें बता देना इसको साफ़ कैसे करना, कैसे मशीन में डाल दे, आप इसको बता दें। जो है ना, इसकी हम अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग करते हैं। ठीक है ना, ये इसका बकेट है, जी जी, उसमें डाला जाता है, फिर उसको टाइम दिया जाता है, फिर जितना रेजिड्यू होते हैं ना इसके स्प्रे बेसिस पे, ठीक है, उसको उड़ा देता है। ठीक है। उसके बाद उसको हम स्प्रे टेस्ट भी लगा देते हैं। अच्छा ठीक है। और फिर मुख्तलिफ RPM भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारा मेन जो फोकस है वो है स्प्रे पैटर्न मालूम करना। सही, ठीक है। चलो बंद कर देने मशीन चल। सारे इंजेक्टर जो है ना, हाँ। सब कले वाले एक जैसे है ना, सही अगर सही, सब कले वाले एक जैसे है इंजेक्टर ओके, उसके बाद उसका लीक टेस्ट किया जाता है, जिसमें अगर कोई ड्रॉप नहीं है, लीक नहीं है, तो इंजेक्टर परफेक्ट। ठीक है। ओके हो गई। ये आपको समझ आ रही है खान भाई क्या कह रहा है, आपके कमेंट के बता देना, मैसेज कर देना तो क्या क्या है। ठीक है, उस बाद ये एक और भी है। अच्छा, ये मशीन है, फिर इसमें जो है ना हम ये सारे प्लग रख देते हैं। ठीक है। और ये बेसिकली है शॉर्ट मालूम करने के लिए। अच्छा अच्छा, बस दफ़ा ये होता है कि कोई प्लग शॉर्ट हो ना, ठीक है, जैसे गाड़ी पर झटका मार, ठीक है। तो ये उसके लिए सपोज करके अगर इसमें कोई प्लग शॉर्ट हुआ ना, जी, तो ये मशीन बंद हो जाएगी ऑटोमेटिकली। अच्छा अच्छा, फिर ठीक वो है। प्लग निकाल के दूसरा फिर लगाओ, फिर अगर सही है तो उसका मतलब कि वही प्लग शॉर्ट है। सही ये सही, यूज़ किया जाता है। ठीक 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 ठीक। समझ आ गई है भाई, जरा बता देना कमेंट लाजमी, ठीक हो गया तो बाकी। और अल्लाह खैर करे, काम हो गया तो फिर करके ना फिर जाना जनाब। ठीक है, घर और फिटिंग शिटिंग कर रहा जनाब, ठीक हो गया। उसके बाद फिर लगा सिलसिला से। अच्छा खान भाई, ये क्या है, ये सिस्टम ये जो है ना, इसको हम कैटालिटिक कन्वर्टर क्लीनिंग बोलते हैं। अच्छा, जो हमारा एग्जॉस्ट सिस्टम है ना कंप्लीट, हाँ, कैट लगा होता है, जो इमिशन, जो मतलब इमिशन के लिए यूज़ किया जाता है। सही सही, टॉक्सिक गैसेस को फिल्टर आउट करता है। हाँ। तो उसकी टाइम से सफाई की जाती है। ठीक है, ठीक ठीक, सिलेंसर में, ये ठीक है, इसकी लोकेशन है। इसको कैटालिटिक कन्वर्टर बोला जाता है। ठीक है, ठीक है, ये मशीन के साथ फील करते हैं, ठीक है, केमिकल प्लस पानी दोनों मिक्स करते हैं ना, दोनों मिक्स करते हैं। ठीक है, लास्ट में गाड़ी स्टार्ट की जाती है जी, और सर जो गंद होता है वो पीछे निकल जाता है। सही सही सही। बस ओके हो गया। तो उसके बाद हम फिट कर रहे हैं जनाब, फिट करके बेहतरीन हो सी ते मैं देखना सी ना, जब साला यहाँ आए कि नहीं है अभी तो जो है बंद है, बिल्कुल बंद है। तो जनाब फिटिंग शिटिंग हो गई, तो सीट लग गई जनाब, ठीक हो गई, तो पंप लग गया जनाब, फिट कर छोड़ा। तो बाकी अल्लाह खैर करे, ओके हो गया। तो बस मुकम्मल हो रहा करके ना, फिर आ गए असी होटल पे। तो खाना जनाब आर्डर शार्डर कर दिता जनाब, खाना आ रहा, फिर खाना खाने जनाब, ठीक हो गया। बाकी अल्लाह खैर करे, गड्डी के पिछे कम शम हो गए, थोड़े जे रह गए, वो मुकम्मल करके फिर जाना जनाब घर। तो डाढ़ी बड़ी भूख लग गई है, चल खाना खा लविए। खाना शाना आ गया, दाल और सलाद खा लिया सी। चक्कर जी ठीक हो गया। तो बाकी बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। नजर आया ओके हो गया, पैलेट हो गया, सारा मुकम्मल हो गया, फिटिंग फिटिंग हो गई, गड्डी स्टार्ट हो गई, ठीक हो गया। तो बाकी कंप्यूटर ला रहा, केबल लगा रहा। तो यहाँ से पहले तेजाब से ना सिलेंसर चुवाना जब ठीक है, इतने सिलेंसर थोड़ा जहा ना रेस दे देंगे ना, रेस दे के ना जो गंद कचरा है ना वो बाहर आ जाए चुके।
जाने कि फिल्टर है ना ये बिल्कुल साफ़ करके ना तो बाकी हूँ कर रहे जनाब चेक कर लिया ठीक हो गया काम भाई कनेक्शन करके ना चेक कर दें की मसला तो नहीं है ना तसली गड्डी ठीक करके पहले दूसरी गड्डी आई वो करा के इसे इंजार कराया ना ठीक है खुलवाया ये साफ़ करवा के सारा कुछ करके फिट कर हूँ तो पिक बड़ी गड्डी फिट हो गई है तो थोड़ी वेस्ट में गड्डी नहीं उठती मैं कमाल है यार लेकिन पठाने जड़े पठाने कम एक रख दें ये गलत बात नहीं करना है एक नंबर पर रख दें कम है छिप के रख देना अल्लाह पाक इन्होंने खुश रखे और आबाद रहे तो इन्हों का वर्कशॉप है लाहौर के जी सामने ठीक हो गया बोर्ड लगा हुआ है ओके हो गया तो बाकी डिटेल जी है ना वो मैं खान भाई को पुछ लैसा ना सारे नंबर सारा कुछ वो तुम दस देसा तो लोकेशन तुम दस देसा भाई कि जाते हैं तो वो तुम सारी डिटेल वो तुम दस देसा ठीक हो गया तो बाकी ओके हो गया तो चेक कर टैप ना तो चेक करता कि मसला तो ना हो ना तो बाकी अल्लाह खैर करे ओके हो गया फिर ओके हाँ मैं याद नहीं जा मैं खाना शाना खा के तो फिर मैं आ गया कि वो मेरे जीन काम पे आ गया मैं खाना खा के इतने आया जनाब फिटिंग शिटिंग कर रहा सी तो वही गड्डी स्टार्ट की तो जो गंद एडा निकलिया तो है लेकिन हो गया काम तसली ना करा के ट्राई करके गड्डी ले जाए गड्डी हम बेहतरीन हो गया जनाब ये वन कर देते जनाब खान भाई तो मैं तुम पहले दस एड्रैस तुम दस दे भाई कि जाते इतने आ जाओ तो इंशाल्लाह थोड़ी गड्डी हिट कर दे सी जनाब ठीक हो गया तो भाई खान भाई और बताएगा तो एड्रैस तुम दस देगा उस बाद फ़ोन नंबर भी तुम दस देगा ठीक होगा खान भाई ये बताएं एड्रैस क्या अच्छा बाकी जो एड्रेस है ना जवाहर टाउन ब्लॉक R1 फेज 2 में बाकी मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दे देता हूँ बस जब आपने आना हो या रेट के बारे में पूछना तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं मैसेज कर दें मुझे ठीक है 0346 0510 ठीक है 0346 05 10 219 ठीक हो बहुत शुक्रिया खान भाई आप बहुत शुक्रिया वेलकम करते हैं थैंक यू सो मच ते बाकी खान भाई सारे सुन लिया जनाब ठीक होगा ते बाकी तसली नाल कम करके दे सी तुहानू ठीक है गड्डी मैं आता माशाल्लाह हिट कर पहली गड्डी आई वो मैं काम करा के गया इस भाई को करा के गड्डी मैं आता थोड़े जे मामूली रेस दा गड्डी नहीं उठती आई वन पवन नहीं गड्डियां भाई इन्होंने को आंदे तो कम करा के जाते जनाब ठीक है खुश होके जाते जनाब ठीक होगा तो बाकी खान भाई आपके पास वो जैश कैश आ गया कि आ गया अभी इजाज़त दे सकते हैं हम खान भाई बहुत बहुत शुक्रिया हाँ बस ठीक है हम चलते हैं जनाब गड्डी स्टार्ट करते हैं घर चलते हैं जनाब ठीक होगा ओके हो गया खान भाई बहुत शुक्रिया थैंक यू अल्लाह हाफिज़ बाकी जनाब गड्डी सलाम मार दें बस चलते हैं ये सोफे क्या यार ये सोफे बस जगह चलो गड्डी क्या हो गया जनाब ते बाकी गड्डी बांधने जनाब हम चलते हैं बैरियर टाउन जा रहे हैं वापस घर ते बाकी गड्डी हूँ माशाल्लाह एक तो हो गई जनाब ठीक हो गया ते बाकी अल्लाह खैर करे ते इंशाल्लाह किदाई किदाई जाना होवे किदाई बहना होंदे ना ते वीडियो बनावांगा इंशाल्लाह ओके हो गया तो बाकी अल्लाह खैर करे जनाब पुल आ गई लाहौर पुल आ गई पुल भाई पुल ओके तो बाकी अल्लाह खैर करे जनाब ठीक हो गया तो भाई जी ज़रा ज़रूर ट्राई करो गड्डी नू कम शम कराओ ठीक होगा बाकी अल्लाह खैर करे ओके हो गया तो जनाब हम जा रहे हैं आप इतने अपना पाइन रोड से कहते ना पाइन भाई पाइन का मतलब पाइन कहते हैं भाई का मतलब है रोड है पाइन का मतलब रोड है ठीक है कि रोड है ना पाइन रोड तो बाकी अल्लाह खैर करे तो बाकी ओके हो गया जनाब ठीक है तो हम घर जाके चाय पीवेंगे फ्रेश चाय वो पी लवांगा थोड़ा दिमाग थोड़े ना वो सैट हो जावा तो बाकी अल्लाह खैर करे ओके हो गया जनाब गड्डी तो मैं हूँ चला रहा आप भी हाँ तो गड्डी वेखो जनाब ठीक हो गया हाँ तो बाकी फिर घर जाके मिलते हैं ओके हो गया घर आ गया जनाब घर पहुंच गया गड्डी अंदर ला दी साबर कोई नहीं सारे घर वाले कोई नहीं वो बाहर गए तो मैं कॉल की तो कहते तू ना थले बाने मैं कहा ठीक है जी तो मैं थले बावा
ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਡਾਪਟਰ ਦੇ ਚਾਰਜ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਚਾਰਜ ਲਾ ਕੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਖੈਰ करे। वीडियो जनाब एंड कर दें तो बाकी अल्लाह पाक तुहानू खुश रखें और आबाद रहें। तो वीडियो जनाब जी ओके हो गया तो एंड कर दें जनाब। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।